नमस्कार दोस्तों, मैं हूं पंकज कुमार और हमारे एक नई वीडियो में आपका स्वागत है। दोस्तों आज हम आपको बताने वाले हैं कि आप हाई कोर्ट आरओ में टाइपिंग किस प्रकार से कर सकते हैं और बिगिनर हैं आप और टाइपिंग की शुरुआत कैसे कर सकते हैं। यदि आपको टाइपिंग स्पीड करनी है तो वो कैसे कर सकते हैं, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं। तो चलिए फटाफट से वीडियो को बिना देरी के शुरू करते हैं। यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। SVBR अकेडमी आप यूट्यूब चैनल पर सर्च करेंगे, आपको हमारा चैनल सबसे पहले मिलेगा। आप उसको सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लिया, क्योंकि दोस्तों हमारे यूट्यूब चैनल पे ऐसे ही लेटेस्ट अपडेट आपको यहाँ पर मिलते रहेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल आपको जाना होगा कहाँ पर, आपको अपने गूगल क्रोम को ऑन करना होगा। किसको? गूगल क्रोम को आप ऑन करेंगे। मैंने ऑन कर लिया है। गूगल क्रोम जैसे ही ऑन होगा दोस्तों, यहाँ पर आपको क्या करना होगा, गूगल क्रोम जैसे ही आपका ऑन होगा, आपको ऑन करने के लिए यहाँ पर आप देख सकते हैं कि गूगल क्रोम जैसे ही ऑन होगा दोस्तों, उसके बाद आपको क्या करना होगा, यहाँ पर आपको दिख रहा होगा ये सर्च का आइकन। यहाँ पर आप सर्च करेंगे। सर्च में क्या करना होगा, यहाँ पर दोस्तों आपको लिखना होगा कि टाइपिंग वाला, टाइपिंग टाइपिंग वाला टाइपिंग वाला जैसे आप यहाँ पर सर्च करेंगे, देख सकते हैं कि इस प्रकार से वो खुल कर आएगा इंटरफेस। आपको दोस्तों फर्स्ट वेबसाइट पे क्लिक करना है। यहाँ पर फर्स्ट वेबसाइट पे यहाँ पर ऐसे ये क्लिक करना है। यहाँ पर ऐसे क्लिक करेंगे। इसके बाद आपको क्या करना होगा दोस्तों, इसी पे जैसे ही क्लिक होगा दोस्तों, ये ओपन होकर आएगा। इस प्रकार से देख सकते हैं ये ओपन होकर आ रहा है। यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर आपको टाइपिंग का मिल गया है, फ़ॉन्ट की किस तरीके से आपको टाइपिंग करना है। और दोस्तों ये सबसे बड़ी बात है कि आप अपने मोबाइल फ़ोन से ही कर सकते हैं, आपको लैपटॉप की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आप अपने मोबाइल फ़ोन से ही इसको शुरुआत कर सकते हैं। यहाँ पर आपको करना क्या होगा दोस्तों, शुरुआत में यदि आप टाइपिंग अभी शुरुआत की है तो आप यहाँ से ये शुरू कर सकते हैं। लेकिन यदि आपका टाइपिंग कुछ स्पीड हो गया हद तक, तो यहाँ से आपको दोस्तों हाई कोर्ट के लिए क्या बोला गया है कि जजमेंट, हाई कोर्ट के जो केस के जजमेंट होते हैं उनको वहाँ पर हमको टाइप करने के लिए मिलेगा, वो भी 25 वर्ड प्रति मिनट। मतलब कि दोस्तों आपको 500 वर्ड लिखना होगा। दोस्तों इसमें क्या होता है कि हाई कोर्ट की जो ये टाइपिंग होती है, इसमें यहाँ पर आप देख सकते हैं, मैं आपको दिखाना चाहूँगा कि देख सकते हैं यहाँ पर है हाई कोर्ट जजमेंट टाइपिंग। देख सकते हैं यहाँ की जजमेंट ऑफ इलाहाबाद, यहाँ पर ये आपको दिख रहा होगा, जजमेंट ऑफ इलाहाबाद दिख रहा होगा, कोर्ट्स जजमेंट ऑफ इलाहाबाद कोर्ट दिख रहा है, इंपॉर्टेंट केस जजमेंट दिख रहा होगा, इंपॉर्टेंट केस जजमेंट गोकुलनाथ केस दिख रहा होगा। तो ये सब दोस्तों हमको यहाँ पर आपको टाइपिंग करना होगा। ये दोस्तों आएगा आपका यहाँ पर, जो भी हम टाइपिंग करने वहाँ पर जाएंगे वहीं पर हमको ये टाइपिंग करने के लिए मिलेगा जजमेंट, जो कि 500 से 700 वर्ड को होगा। हमको 20 मिनट में उसको टाइप करना होगा। दोस्तों उसमें क्या होगा, जो अच्छे से टाइपिंग करेगा उसको और अच्छे से उसमें नंबर इंक्रीज होगा और नंबर मिलेगा। दोस्तों इसमें क्या है कि एक गलत पर आपका 0.1 मार्क्स माइनस होगा। जैसे कि आपने 10 गलत किया तो आपका एक नंबर माइनस हो जाएगा, 10 गलत करने पर 1 माइनस, 20 गलत करने पर आपका 2 माइनस। तो इस प्रकार से आप गलत के धारणा से उसको मत करें, आप अपनी स्पीड की धारणा से उसको करें, क्योंकि यदि आपका स्पीड होगा तो एक्यूरेसी सही रहेगी, एक्यूरेसी सही रहेगा तो आपका टाइपिंग निकल सकता है। तो टाइपिंग निकालने के लिए दोस्तों आप टाइपिंग वाले पर जाकर आप सर्च करिए। आप अपने फ़ोन से भी कर सकते हैं, लैपटॉप से भी कर सकते हैं, पीसी में भी कर सकते हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट दोस्तों, ये आपको अभी तक कोई नहीं बताया होगा कि टाइपिंग वाले से जाकर आप हाई कोर्ट जजमेंट को टाइप करके अपनी स्पीड बढ़ा सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।